हेलो फ्रेंड्स, मैं विशेष और आपका स्वागत करता हूं अपने विशेष एक्सपेरिमेंट ब्लॉग यूट्यूब चैनल में। मैंने एक नया डेल का माउस और कीबोर्ड ख़रीदा है। हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इस पैकेज में हमें क्या क्या मिल रहा है। तो डेल का KB216 मॉडल नंबर है, जो कि 3 ईयर वारंटी में हमें मिलती है। चलिए मैं आपको इसके बैक पैनल को दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए, ये आपका जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है जून 2025 की है। मेड इन चाइना की बनी है। MRP इसकी 1799 दी हुई, लेकिन आपको ये लोकल मार्केट में 600 रुपये के लगभग मिल जाएगी। ये रहा इसका बारकोड। आप इसको ओपन करने के बाद इसमें एक आपको इस प्रकार का पैकेज मिलेगा। ये आपको डुअल पैकेज में मिलता है। ये रहा फ्रेंड्स, इस बॉक्स के अंदर ये हमें कीबोर्ड और एक मैनुअल मिला। इसको नीचे हटा देते हैं। तो फ्रेंड्स, ये काफ़ी अच्छा कीबोर्ड मुझे लग रहा है। यहाँ पे अब देख पा रहे होंगे आप, बैक पैनल में आपको ये ओपन करने के लिए ये दिया गया है। इसकी वजह से आप इसकी थोड़ी सी हाइट को इंक्रीज़ कर सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स, ये तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अब चलिए माउस को भी हम लोग अनबॉक्स कर लेते हैं। ये भी 3 ईयर वारंटी में आपको मिलेगी। ये रहा, इसकी भी मैन्युफैक्चरिंग डेट देख लीजिए आप, मार्च 2025 की है, मेड इन चाइना की। और इसका जो मॉडल नंबर है यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, माउस MS116, जो कि ये भी मुझे 400 रुपये की ऑफलाइन मार्केट में पड़ी है। इनकी प्राइस समय के साथ थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। पैकेजिंग तो काफ़ी अच्छी है। इसमें भी आपको डुअल पैकेजिंग मिलेगी। इसमें देखिए एक मैनुअल मिला आपको, और ये रहा हमारा माउस। तो ये हमारा कुछ इस प्रकार का माउस है। ऑफलाइन मार्केट में ये मुझे 600 रुपये का पड़ा है, और ये मुझे 400 रुपये का माउस मिला है। तो फ्रेंड्स, ये दोनों तो मुझे काफ़ी अच्छे लगे। बाकी इसका रिव्यू मैं आपको यूज़ करने के बाद दूंगा। अगर फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स।